तो कैसे हैं आप लोग? ऊपर से लेके नीचे तक बंडलों में बिकते हो तुम। तुम्हारी एक अकेले की कोई कीमत नहीं है। पता नहीं कौन से हुए में बैठे हैं, तभी यूनिटी दिखाने की ना जबरदस्ती जरूरत पड़ती है। अरे मिठाई की दुकान पे लेके जाऊंगा, 200 में बिक जाएगा। सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ नाच के पागल हो या पागल होके नाचो, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।